जिला कार्यकारिणी की बैठक जिसकी अध्यक्षता कर रहे हैं हमारे जिला अध्यक्ष रविंद्र कुमार सिंह। बैठक का संचालन कर रहे हैं पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भाई श्री सुनील रजक जी। और आज की इस बैठक में उपस्थित हमारे पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बड़े भाई राजेंद्र प्रसाद शाह जी और इस बैठक में उपस्थित पार्टी के राष्ट्रीय पदाधिकारी, पार्टी के प्रदेश पदाधिकारीगण, तो हमारे इस जिला से आए हुए पार्टी के समर्पित कार्यकर्ता साथी, प्रखंड अध्यक्ष साथी और संगठन में भिन्न भिन्न पदों पर नवनियुक्त साथी। सबसे पहले तो आज की इस बैठक में आ चुकी है जिला की हम सबों की आवाज, आप सबों की आवाज। पार्टी की प्रथम बैठक है जिला की। तो आज इस बैठक में उपस्थित जिला के सभी इस पार्टी के कार्यकर्ता साथियों का इस बैठक में मैं आप सबकी आवाज पार्टी की तरफ से आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, वंदन करता हूं। साथियों, इसके साथ ही नव वर्ष 2025 शुरू हुआ है। हम लोग अभी जनवरी के पहले सप्ताह में हैं। तो हम आप लोगों को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामना सप्रेम भेंट करते हैं। साथियों, सबसे पहले तो हम लोग आज उपस्थित हुए हैं इस बैठक में। तो इस बैठक का उद्देश्य क्या है, यह बैठक क्यों आहूत की गई है, इस बात को हम लोग समझ लेते हैं। साथियों, अभी हम लोग विगत 31 अक्टूबर को दीपावली के दिन इस पार्टी का गठन हम लोगों के माननीय नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष रामचंद्र प्रसाद सिंह के द्वारा किया गया। पार्टी के गठन के बाद जैसा कि पार्टी के संचालन के लिए पार्टी ने राष्ट्रीय पदाधिकारियों को बनाया, प्रदेश अध्यक्ष के नेतृत्व में प्रदेश पदाधिकारी भी बने, जिला अध्यक्षों की नियुक्ति हो गई।